हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो सबसे पहले अपने मोबाइल पर पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं। यूपी में बारिश का कोहराम, मौसम विभाग ने जारी किया अलर्ट। लखनऊ में आज भी बंद रहेंगे स्कूल। यूपी में जर्जर मकान और पेड़ हुए नष्ट। कुछ समय पहले बरसात ने उत्तराखंड के साथ साथ देश के कई अन्य राज्यों में भारी बारिश से तबाही मचाई थी, जिसमें उत्तर प्रदेश भी शामिल था। लेकिन एक बार फिर बरसात ने तबाही का नया रूप ले लिया है। 3 दिन से लगातार मूसलाधार बारिश अब जानलेवा साबित होने लगी है। लगातार मूसलाधार बारिश से उत्तर प्रदेश के कई गांवों में बड़े पैमाने पर कच्चे और जर्जर मकान और पेड़ नष्ट हो गए हैं, जिनमें दबकर करीब 51 लोगों की मौत हो गई है। वहीं पिछले 24 घंटे में अवध इलाके में 15, प्रयागराज में 14, पूर्वांचल में 13, बुंदेलखंड में 7, तो सहारनपुर और कानपुर के इलाकों में एक व्यक्ति ने अपनी जान गंवा दी है। उधर लगातार हो रही बारिश को ध्यान में रखते हुए जिला प्रशासन ने आज भी इंटर तक के सभी स्कूलों को बंद रखने के निर्देश दिए हैं। अगर अवध क्षेत्र की बात करें तो अवध क्षेत्र में सबसे ज्यादा नुकसान अमेठी जिले में हुआ है, जहां दीवारें गिरने से एक दंपति समेत 7 लोगों की मौत हो गई है, जबकि बाराबंकी में 3, अंबेडकर नगर में 2 और सीतापुर, अयोध्या और रायबरेली में एक आदमियों ने अपनी जान गंवा दी है। वहीं रुदौली, मिल्कीपुर, अमानीगंज, पटरंगा में दीवार और घर ढहने से लोगों के घायल होने की जानकारी मिली है। चकिया कोतवाली क्षेत्र के मूसाखाड़ गांव में कच्ची दीवार गिरने से एक औरत की मौत हो गई है। वहीं कंदवा, चकिया साथ ही अन्य इलाकों में 10 कच्चे मकान गिर चुके हैं। चकिया अहरोरा मार्ग पर सुबह 8 बजे पेड़ गिरने से 2.5 घंटे तक लोगों की आवाजाही भी बंद रही। लगातार भारी बारिश के चलते उत्तर प्रदेश के कई इलाकों में 100 से अधिक कच्चे मकान गिरकर ढेर हो चुके हैं। वहीं दूसरी तरफ वाराणसी के चोलापुर इलाके में दर्जन भर से ज्यादा कच्चे मकान गिर चुके हैं, जिससे कई लोग घायल हो गए हैं, तो कुछ लोगों के मारे जाने की खबर है। अब देखना होगा कि लगातार मूसलाधार बारिश कब तक अपना कहर बरपाना बंद करती है, जिससे लोगों को राहत मिल सके।